सूखे पत्ते गिरते देखे हैं कभी? सूखे पत्ते गिरते देखे हैं कभी? जिंदगी एक पेड़ ही तो है और पत्ते हमारे समय। जिंदगी एक पेड़ ही तो है और पत्ते हमारे समय। दूसरे पेड़ को छोड़ के आज थोड़ा खुद के हरे पत्ते में खुल के जी ले, खुल के सांसें ले ले। क्या पता कल कब पीली पड़ जाए, क्या पता कल कोई और हमारे सूखे पत्ते गिरते देखे। जिंदगी एक पेड़ ही तो है, आज थोड़ा खुल के जी ले, थोड़ा खुल के सांसें ले ले। जिंदगी एक पेड़ ही तो है।